तो कैसे हैं आप सब मस्त अरे मस्त ही रहना है दोस्तों और एक बात इस भाग दोड़ और टेंशन भरी जिंदगी में थोड़ा समय आप अपने शौक को दें यूके लिले सीखें इसे आप कम समय में सीख सकते हैं और तो और जब आप इसे सीख कर चार लोगों के बीच में प नादानिया जो इस समय काफी छाया हुआ है तो हम सीखेंगे उसकी यूके लिले डाप्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं प्ले करके दिखा देता हूं तो दूस्तो टैप्स आपके स्क्रीम पर दिख रहे होंगी मैं फ्रेट नंबर बोलता चल रहा हूं पिस्ट्रिंग नंबर दिखते चलेगा ठीक है देखिए फर्स फ्रेट पर हैमर लेना है लोगों को जीरो फिर टू पर हैमर लेंगे एलो फोर है though जोनबर आ हुए दिखा दीता हूं आ है चलिए आगे डिखी है तू पर हैमर फ्र जीरो फूर फ्रेर फिर फोर पर हमार फिर टू तो फ्लो में बजाएंगे तो चलिए नेक्स लाइन देखते हैं और दोस्तो टैप्स के साथ आपको लिरिक्स भी शो हो रही होगी ताकि आपको ये पता चल सके कि आप कौन सी लाइन प्ले कर रहा है ठीक है तो टू पर हमार लेना है यह लोगों को टू जीरो टू जीरो फोर फिर टू पर हमार टू जीरो टू जीरो फोर पर तो लाइन्स प्ले करके दिखा देता हूं तो दोस्तो यहां पर हमारे सॉंग का फर्स्ट वर्स कंप्लीट हो गया है अब हम बढ़ते हैं अबने सेकिंड वर्स की तरह तो सबसे पहले मैं प्ले करके दिखा देता हूं आपको अब तो फिरसे मैं फ्रेड नंबर बोल आँ पिर सिंढ मर सबस्टते चलेगा तू पहमार लेंगे फ़रेट तू जीरो टू तू-2 तू-2 तो नेक्स्ट लाइन को पर सोटे करके दिखार देता हूं आपको तो चली अब आगे बढ़ता है तो दोस्तो आगे की जो दो लाइनस है न वह similar ली वैसे ही प्लेख होंगी जैसे अभी मैंने आपको दो लाइन सिखाएं तो उसी लाइन को वापस से repeat कर दीजेगा तो आगे की लाइन अपने आप ले हो जाएंगी ठीक है तो next line देखिए आप 2 पे hammer 2 4 2 0 4 फिर से 2 पे hammer 2 4 2 0 4 2 0 2 4 0 उसके बाद 4th fret पे hammer लेंगे फिर 4 को play करेंगे ओके तो एक बाद ये lines play करके दिखा देता हूँ है तो इसके बाद हमारी वही वाली lines फिर से आजाती है कौनसी कैसे तू गुनगुना है मुस्कुरा है तो दोस्तों ये lines तो मैं आपको already सिखा चुका हूँ तो उनी lines को repeat कर दीजेगा तो आपका स्वां हो जाएगा complete तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसे लगा comment करके जरूर बताना और अपने भाई को support करो या वीडियो को like करके चैनल को subscribe जरू करते ना Thank you so much for watching this video Game over